मेरा घराना और बहुत सारे घराने जो हैं वो बढ़कर पा रहे हैं हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस प्रोग्राम के लिए जिसका नाम है मैं और मेरा घराना में के और, आप में के के और बहुत सारे लोगाना जिसमें हमारे साथ आज मौजूद है अपने पूरे कुंभे के साथ जो वो है वो यहाँ पर मौजूद है आइए हम दुआ करें और प्रोग्राम का आगाज करेंगे खुदा हम तरह शुक्र अदा करते हैं इस प्रोग्राम में और मेरे घाने के लिए जिसमें आज हमारे साथ जो फैमिली मौजूद है उनकी गवाही के जरिए से उनकी गुफ्तु के जरिए से आज सुनने वालों को बड़ी कसर की बरकत दे यसु मसी के नाम से आमीन हम आम खुदा का शुक्र अदा करते हैं भाई आसिफ के लिए वेलकम भाई आपको अब्राहम टीवी चैनल के स्टूडियो में वेलकम कहते हैं बच्चों के लिए और बहन समीना के लिए और आप शेयर कीजिएगा अपने बारे में बताइएगा भाई नाजरीन को मेरी तरफ से आप सब देखने वालों को सलाम मैं राना आसिफ है मैं यूनिवर्सल चर्च से हूँ और मैं शुक्र करता हूँ पादी साहब का जो इन्होंने हमें बुलाया और हम आए और मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी दवाइयाँ हैं सबसे पहले मैं गवाही दूंगा अपने बेटे की जो ये आपके सामने बैठा हुआ है ये बहुत बीमार था और हमने दुआएं कराई पादी साहब से और शुक्र है खुदा ने इसको नई जिंदगी दी जो आज हमारे साथ ये इस स्टूडियो में बैठा हुआ है और इस नाम का मैं शुक्रगुजार करता हूँ और मेरी मैं ऐसा छपा था कि मैं बहुत नशा करता था और जैसे मैंने मेरी शादी हुई है तो मेरी बीवी भी कैथलिक से थी इन्होंने हमारे शादी होने के बाद ये चर्च में गई

लेकिन इनको देख के फिर मेरे दिल में शौक पैदा हुआ कि मैं भी चर्च जाऊं खुदा के घर में जाऊं मैं वादी करूं तो फिर बस मैं इनको देखा फिर हम मियां बीवी ने दोनों ने मिलके तो तौबा की दाद ही सॉरी में चुके और आज हम खुदा में खुदा की शुदाारी का इस बात के लिए कि किस कदर खुदा जो है हमारी जिंदगी के अंदर जो वो काम करता है और इस बात के लिए खुदा का शुक्र हो सारी काशों के लिए जो आ, खुदाम जो है वो मेहनत करते हैं कि किस तरह से रूहें जो वो बचा दी जाए और किस तरह से भाई ने बताया कि वो नशे में थे और और नहीं आते थे हमारी बहन भी इस तरह से बता रही है और मेरा ईमान है कि सुनने वाले जो हम उसके जरिए से बरकत पाएंगे अब आपकी जिंदगी कैसी है अब बहुत अच्छी है अब हम अपने इनको अपने चर्च की बातें बताते हैं कलाम की बातें सिखाते हैं और हम दहरे की देते हैं शुक्रगुजारी देते हैं जब पहली आती है तो हम पहले ही खुदा का हिस्सा निकाल लेते हैं So, कि बगैर थे जब वो में आ तो खुदा के कलाम की है उनकी जिंदगी में वो पूरी खुदा ने मुदाद की बरकत दी खुदा ने माली तौर पर उनको बरकतें दी हैं खुदा ने नशे से आज़ाद किया खुदा ने खानदान को जो है वो मजबूत किया है तो जो खानदान मसीह में आ जाता है ना वो खानदान तो बरकतें पाता है रूहानी भी जिसमानी तौर पर, पर भी पर और खुदा के कलाम तो में लिखा ये बातें जिनका नक्श रहेंट कर आपके बच्चों को जो है वो मसीह पहचान मिले और वो मसीह में आगे बढ़े और यह अच्छा लगा मुझे कि आपने दायकी का जिक्र किया इस तरह से खुदा का हिस्सा भी खुदा को देते हैं और चर्च के साथ मिलकर जो काम कर रहे हैं और कोई अपने बारे में हमारे नाजरी को बताएं और बस यही बताना चाहते हैं कि हम अभी दिल से जाते हैं चर्च मैंने भी तोबा कर ली है मेरी वाइफ ने पहले कर ली थी तोबा फिर मैं क्योंकि बहुत बुराई में था जिन रोज़ कहती थी तोबा करो मगर खुदा ने मुझे फिर छुआ फिर पादी साहब बैठे हुए हैं सामने के हाथ से ही मैंने बहुत लिया है खुदा इनको बरकत दे और खुदा ने मुझे बहुत खुशियाँ दी है मैं खुदा का शुक्र गुज़ारूँ गॉड ब्लेस यू और मैं शुजाद हूँ आप सबका बहजमीना बहुम यासिफिफ आपके हमारे स्टूडियो में आने के लिए और आज यकीन तौर तो पर इस के जरिए से और इस प्रोग्राम के जरिए से आप सब ने बरकत पाई है हमारे साथ जुड़े रहिएगा गॉड ब्लेस यू ऑल और मेरा घराना